हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अब ये बोलने देंगे तब ना। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, अपने घरों में अपने भाइयों बहनों के साथ ठीक होंगे, अपनी माँओं के साथ। कल के व्लॉग तो आपने पता है कि समर ने किया है। आपको तो पता है कि मुझे ज़रूरी काम के लिए जाना पड़ गया था फजल भाई के साथ। और कल का व्लॉग जो सारा था वो समर ने किया था। सारा तो नहीं किया, बहरहाल 6-7 मिनट का मैंने भी किया था। मेरे तो 6-7 मिनट आया ना करो ना दरमियान में से। और दूसरी बात, फजल भाई का वहाँ पर जाकर काम हो गया था। काम होने के बाद जो उसको खुशी थी ना, मैंने कहा यार मुझे तो सूप पीना है। अरोमा कैफ़े में गए, सूप पिए। वो सूप के साथ ना छोटी छोटी पापड़ियाँ देते हैं जो कि सूप के अंदर मिक्स करके खानी पड़ती हैं। तो पापड़ियाँ आई ना फजल भाई के पास, उसको खुशी इतनी थी, काम जो हो गया था उसका। खुशी इतनी थी जो वो ये होके लगाने शुरू कर दिए, उन्होंने आवाज़ें लगानी शुरू कर दी थी, पापड़े करा रहे हैं पापड़े करा रहे। मैंने कहा यार इतना खुश भी ना हो, खुशी के बाद क्योंकि गम ही है। मैं सूप पी रहा था, अचानक से पता नहीं उसका हाथ लगा, सारा सूप इतना गर्म था उसके इस साइड पर गिर गया। ओए होए होए, उसको चीखे मारने लग गया, उसको इतनी पेन थी। फिर मैं जाकर डॉक्टर के पास लेकर गया। देख लो खुशी हो गई ना गम में तब्दील। जाकर मैं दिखाऊंगा उसको कि क्या हाल है उसका, क्या नहीं। और दूसरी बात, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पानी की सतह कम हो गई है। 1 नहीं 2 नहीं, पूरे 3 फुट गिर गई है हमारे पानी की सतह जो दरिया में थी। आप आगे भी दुआ करें कि मज़ीद कम हो जाए और ये जो आफत है नागहानी, इससे हमारा पीछा जल्द अज जल्द छूट जाए। और जो हमारे जो इलाके के लोग हैं जो कि कहीं जाकर रह रहे हैं, खैमों में रह रहे हैं या फिर हमारे वाली सिटी से बाहर चले गए हैं, वो दोबारा अपने घरों में वापस आ जाए और अपने घरों को का मुहासरा दोबारा से कर ले और अपने घरों को अपनी हिफाजत में दोबारा ले ले। बाकी चलते हैं बाहर, आज जाकर शेड्यूल देखते हैं बाहर का क्या शेड्यूल है। और बाहर जाके इंशाल्लाह आपसे बात होगी आज के व्लॉग का टॉपिक पर। और आज का व्लॉग मुबारक हो, मैंने अपने हाथ में ले लिया है, समर को फेंक दिया लात मार कर बाहर। थोड़ी समर भाई या फिर भी आ जाएगा, कोई मसला नहीं है। अगर आपका रिएक्शन ठीक रहा उसके ब्लॉग पर तो रिएक्शन तो ठीक ही था मेरे ख्याल से। तो बाहर चलते हैं, बाहर जाकर आज का शेड्यूल देखते हैं, तो फिर मुलाकात होती है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। वहाँ से आ गया था मैं फजल भाई की शॉप पर, बिकॉज घर में ना नेटवर्क का इशू आपको तो पता है सैलाब की वजह से। यहाँ पे भाई ने मेरी वाईफाई लगवाई हुई है ना, इस वजह से यहाँ पे नेटवर्क बड़ा वीआईपी मिलता है हमें। मैं यहाँ पर आया था ब्लॉग अपलोड करने खास तौर पर, और मैंने कहा चलो लगे आज भाई के पट के बारे में भाई के पट के बारे में पूछ लेता हूँ जिसके ऊपर सूप गिरा था। भाई हेलो दर्द हो रहा है इसको। मैंने अभी थोड़ी देर पहले पूछा कहता है इतनी जलन हो रही है यार, कुछ सूप बताओ। मैंने कहा पंच सूप लगा लो, पंच मेरे पास पड़ी है, आकर ले लो मुझसे। जलन भी खत्म हो जाएगी, सब खत्म हो जाएगा सब चीज खत्म हो जाएगी, जलन भी खत्म हो जाएगी, सारी चीज खत्म हो जाएगी। मेरे पास आकर ले लो। मैंने कहा इसको, रो रहा है ये बंदा, रो रहा है, ये कहते हैं जलन बड़ी हो रही है मुझे। चलो चलते हैं शॉप पर, तो शॉप पर जाकर इंशाल्लाह 1 बजे के बाद अब मुलाकात होगी आपसे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। ब्लॉग अपलोड कर लूँ मैं, ब्लॉग अपलोड करके मैं तो चला फिर शॉप पर। अच्छा जी, पहली बात तो ना खुशी की ये है कि जो सैलाब ज़दगान थे ना उनके लिए नोटिफिकेशन जारी हो गया है कि वो आने वाले ना 15 से 20 दिनों में अपने घर में ना लौट सकते हैं। और जो पानी की रफ्तार है, लेकिन पानी अभी भी चल रहा है, अभी भी हेड गंडा सिंह पर तकरीबन लाख का रेला चल रहा है। पानी 2 से 3 से 4 फुट तकरीबन ना कम हुआ है, लेकिन अभी भी चल रहा है। बोट्स वगैरह नहीं हटाई गई, कैंप्स नहीं उतारे गए, फैसिलिटीज़ वही की वही हैं, खैमे वहीं पे लगाए हैं।
लेकिन उम्मीद है इंशाल्लाह कि आने वाले 15 से 20 दिनों में ना जो फैमिलियाँ खैमों में बैठी हैं या जहाँ सिटी एरिया से दूर किसी अपने रिश्तेदारों के घर में रिहाइश पजीर हैं, वो वापस मुड़कर अपने घर का मुहासरा कर लेंगे। और दूसरी बात ये कि जो सैलाब की वजह से ना जिनके जो घर हैं वो तबाह बर्बाद हुए हैं, उनके लिए माशाल्लाह से मरियम नवाज़ ने नोटिफिकेशन जारी किया है कि जिसका घर टूट गया ना मुकम्मल तौर पर, जिसका घर मुकम्मल तौर पर टूट गया सैलाब की वजह से, उनको 10 लाख रुपया दिया जाएगा। जिनकी दीवारें गिरी हैं उनको दिए जाएंगे 3 लाख रुपया। जिनके कमरे गिरे हैं उनको 5 लाख रुपया। जिनका बड़ा जानवर जो है सैलाब में डूबकर मर गया है या सैलाब में बह गया है उनको लाख रुपये। और जिनके छोटे जानवर हैं वो डूबकर मरे हैं या फिर बह गए हैं सैलाब के साथ साथ, सैलाबी पानी के साथ साथ, उनको मिलेंगे 50,000 रुपये। ये बहुत ही अच्छी बात है, बड़ी अच्छी बात लगी। हुकूमत ने कुछ तो सोचा आवाम के लिए। हुकूमत पहले भी काफ़ी ज़्यादा सोच रही है कैंप्स वगैरह का, और ये फैसिलिटीज़ कैंपस, मेडिकल कैंपस, रिलीफ कैंपस, इन चीज़ों के बारे में पहले भी सोच रही है। ये जो माल मवेशियों के लिए चारा मुहैया करना, इन चीज़ों के लिए पहले भी काफ़ी ज़्यादा सोच रही है। लेकिन ये बहुत ही अच्छा काम किया। जो गरीब आवाम थी उनके घर जो थे, जिन्होंने अपने मेहनत मजदूरी के पैसों से अपने घर बनवाए थे, उनके लिए हुकूमत ने बड़ी अच्छी बात सोची है। मुझे तो बड़ी अच्छी लगी है। और बाकी जो पानी कम हुआ है इंशाल्लाह इतने दिनों के बाद, मैं आज आपको चल के प्रॉपर तौर पे दिखाता हूँ। मेरा भाई नहीं आया अभी तक, मेरी शॉप पर भाई आता है तो हम चलते हैं और आपको दिखाते हैं इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मुर्शिद लोग आए तो लेट हैं लेकिन अच्छी खबर लेकर आए हैं, कुछ खाने की चीज़ लेकर आए हैं। आपको तो पता है कि खाने की चीज़ों का मैं बड़ा ज़्यादा शदाई हूँ। ये देखें माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ये मेरे मामू हैं, इनका नाम सैयद मोहसिन शाह है, सगे मामू है मेरे। केले आ गए, इनसे खा गए केले आए। अच्छा, अगर यहाँ से देखा जाए ना, देखें पानी की नमी कहाँ है। पानी देखें 3 से 4 फुट है ना, जो कम हुआ है पहले से। बाकी ये बन के हिफाजती तदाबीर के लिए बैठे हैं। बाकी आगे ये वाली बस्तियां थी जो कि पानी में डूब चुकी हैं। ये पानी यहाँ से होता हुआ ना आगे की तरफ गया है कच्ची पक्की रोड पर। वो कच्ची पक्की रोड का तो आपको पता ही है, कितने घर थे वहाँ पर, कितनी दुकानें थी, कितने पेट्रोल पंप्स वगैरह थे, सारे ज़ेरे आब आ चुके हैं। वहाँ पे बंद लग गए हैं और कच्ची पक्की जो रोड है वो मुकम्मल तौर पर हुकूमत ने बंद कर दिया है। ना कोई आ सकता है, ना कोई जा सकता है, ना कोई आमदोरफ्त वाली चीज़ आ सकती है। मसलन सवारी ये देखें यहाँ पर कितने, ये सारा इलाका जो है ना, यहाँ के बंदे रात रात तक यहाँ से मिट्टी उठाते थे और ये बन तमीर करते थे। एक वक्त ऐसा था कि ये जो बन है, बन के ना ऊपर वाले हिस्से में तक पानी आ गया था। बाकी यही पानी है जो आगे मुराद अली वाली साइड पर गया है, लुडन वाली साइड पर गया है। लुडन वाला जो बंद था ना वो भी टूट गया था। बस आपको यही अपडेट देनी थी कि पानी जो है ना पहले से ना बड़ा ज़्यादा कम हुआ है।
माशाल्लाह से आगे भी आप दुआ करें कि मज़ीद कम हो जाए और इस चीज़ से जान छूटे। वो देखें वो बन था, ये जो सारा है ना, ये आल्ट वाल ये बन है, ये वाला ये सारा आल्ट वाल बन है। और ये जो सड़क है ना, ये वाली सड़क सीधी मेन रोड की तरफ जाती है जो कि चिश्तियाँ रोड है। आगे चलकर मैं आपको दिखाता हूँ, आगे चलकर दिखाता हूँ आपको, मेन रोड की तरफ जाती है। अगर अल्लाह ना करे ये बंद टूट जाता ना तो सारा पानी चिश्तियाँ रोड की तरफ चला जाना था और चिश्तियाँ रोड भी ज़ेरे आब आ जाता। वो देखे सामने सारा चिश्तियाँ रोड नज़र आ रहा है यहाँ से, और मेरे पीछे वाली साइड पर बन है, सारा सामने चिश्तियाँ रोड है। ओ चाचा हाँ, ये देखें ये वाला चिश्तियाँ रोड है सारा। चट चट चट। अच्छा, वैसे रिलीफ तो दे रही है भाई हुकूमत। अभी अब पोस्ट लगी है जियो न्यूज़ की ऑफिशियल जो टिकटॉक है ना, उसके ऊपर पोस्ट लगी है कि जो बिजली के बिल है ना सैलाब ज़दगान वाले इलाकों के लिए वो माफ़ हो गए हैं। काम तो हो रहा है वैसे। अरे इसमें खीर पड़ी थी मेरी, वह कहाँ गई? खीर पड़ी थी मेरी, खराब हो गई थी, मैंने कुत्ता से डाल दी। चाह गाल मेरी, चाह गाल के अंदर लेके चल मैं आया। रस खाओगा कि टिकड़ियाँ खाओगा? रस खाओगा कि टिकड़ियाँ खाओगा? जो चीज़ से कहोगे वह खा लूँगा। क्या कहोगे ताज? मेरा पता है तय जो कहोगे मैं वह खाऊँगा। हैं टिकड़ियाँ खा लूँ, रस खाऊँगा मैं। माही आवेगा ता फुल्ला नाल धरती सजावांगे। भाई बहुत पक्की बनेगा बंदा जालेंगे था। हाँ? उसका सिर के ऊपर गडवी थी दूध वाली, उसका ठुड्डा आया, सारी गडवी उसका मुंह के ऊपर आके टेगी। मैंने बड़ा तरस आया। ये तरस कद आया तने? तो हसन लग रहा विज्जू से, तै तो हसन लग रहा। उड़ा आकाश है, उसकी गडवी चक्के थी उसका सिर पर दोबारा रखी है तने? अप्पे लेकर भाग गया। अप्पे लेकर भाग गया। लाख लाने दे तेरा बूथ के ऊपर, कैसे हालात है कि। चल भला A few moments later. मैं खेलता रहा हूँ क्रिकेट, अभी अब फ्री हुआ हूँ क्रिकेट खेल खेल के। शावर लेते हैं, शावर लेने के बाद जाते हैं बाहर। अच्छा, मैंने पता क्या सोचा था? मैंने ये सोचा था कि अभी शावर लेता हूँ, शावर लेने के बाद इंशाल्लाह बाहर जाऊँगा। मैंने फ़ज़ल को कॉल की थी, मैंने फ़ज़ल को कॉल करके कहा था कि किसी जगह की ना गैदरिंग रख लो, तंजीम को इकट्ठा कर लो, तंजीम के घर की रख लो या हमारे घर की रख लो या तुम्हारे घर की रख लो। बंदा एंटरटेन कर देता है, जैसे कि मैंने एक पिछले व्लॉग में आपको किया था तंजीम लोगों के घर। तो मसला ये बना है कि मैं नहा रहा था, मेरे भाई छोटा जो समर है उसने कॉल्स उठाई हैं। फ्रेंड्स लोग हैं ना जो नीचे आकर खड़े हैं गाड़ी लेकर, पता नहीं अब कहाँ लेकर जाएंगे, क्या करेंगे क्या नहीं। इस वजह से व्लॉग को मैं इंशाल्लाह कर रहा हूँ है, और अगले व्लॉग में बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना
और ज़्यादा अच्छा लगा तो बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लेना। अल्लाह हाफ़िज़।